Hey all, welcome to Homeschooling with Hira. Hope everyone is well. In today's video, we shall learn the spelling rule of shun, shun, shun and shun sound. You must be thinking that why I'm just repeating this video. So the reason is today's video will be in Hindi and Urdu. So आज की वीडियो हिंदी and Urdu में है. However, if you want this lesson in English, check out the description box or you can simply read the slides because the slides are in English and you can easily understand what I'm saying. तो ये वीडियो है किसके लिए? This video is suitable for teachers, parents and students who are 4th grader or above. ठीक है, छोटे बच्चों के लिए नहीं है वीडियो. So, let's get started. सबसे पहले हम देखते हैं द श साउंड. जब हम बच्चों को श साउंड पढ़ाते हैं इंग्लिश में तो हम एसएच डायग्राफ से श साउंड बोलते हैं. दिस इज श ए ship. This is the first sh sound that we introduce to kids, right? Sh, a, t, shut. Sh, o, p, shop. B, a, bra. Sh, brush. ठीक. So सबसे पहले हम एसएच से बच्चों को श साउंड इंट्रोड्यूस कराते हैं. लेकिन जैसे ही बच्चे बड़ी क्लासेस में जाते हैं तो उनके पास ये स्पेलिंग्स भी आती हैं. डिलीशन, पेंशन, मैजिशियन, एडमिशन. हमको श साउंड आखिर में सुनाई दे रही है लेकिन वो लिखी अलग तरीके से गई है. किसी में tion शन बोल रहा है, किसी में sion cian and ssion शन साउंड कर रहा है. तो अब इन स्पेलिंग्स को हम किस तरह याद करें? क्या इनका कोई रूल है या हमको इनका रट्टा मारना है? Do we have something logical to decode these spellings or to write them ourselves, or we need to just cram them? So luckily we have some generalization that will help us in understanding these spellings. So हमारे पास कुछ rules हैं जिसकी वजह से हम इन स्पेलिंग्स को डिकोड कर सकते हैं. बजाय इनको याद करने के हम इनको सिंपली समझ सकते हैं और जैसे ही कोई वर्ड आए जिसमें शन लगना हो तो हम सही स्पेलिंग लिख सकते हैं. So let's check out the first rule जो tion शन के लिए है. कब हम tion शन यूज करेंगे स्पेलिंग्स में? If the base word ends in the t sound, letter T पे अगर end होता है base word तो the suffix will be shun. अच्छा, let me tell you one more thing. tion, sion, cian and ssion ये सारे suffixes हैं जो words को noun बनाते हैं. ठीक, noun का मतलब होता है किसी भी चीज़ का नाम. और base word क्या होता है? कोई भी original word जिसके अंदर हमने कुछ नहीं लगाया हो, डिक्शनरी में वैसे ही लिखा हो. तो base word अगर आपका letter T की sound पे ख़त्म होता है, letter T की sound है t, इस sound पे अगर ख़त्म हो रहा है तो आप tion लगाएंगे. Let's see some examples. Digest, quest, suggest, complete, investigate, navigate. अब इन वर्ड्स में देखें, या तो लेटर टी आ रहा है आखिर में और ट साउंड बोल रहा है, या टी ई आ रहा है लेकिन ये ई साइलेंट है. साउंड अभी भी ट की है. ठीक है. कंप्लीट, इन्वेस्टिगेट, नेविगेट. ठीक है. ट आ रहा है आखिर में. सो ऐसे वर्ड्स जो साउंड पे एंड हो रहे हैं और आपने इनको नाउन बनाना है. डाइजेस्ट इज अ वर्ब. ठीक है. ये वर्ब है टू डाइजेस्ट समथिंग. किसी को कुछ सजेस्ट करना वर्ब है. काम कंप्लीट करना वर्ब है. अब हम इसको नाउन बनाएंगे विद शन साउंड. सो द वर्ड विल बी डाइजेशन, क्वेश्चन, सजेशन, कंप्लीशन, इन्वेस्टिगेशन, नेविगेशन. सो यहाँ पे आपको एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स ज़्यादा मिलेंगे. अगर आपको नहीं पता कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स क्या होते हैं या नाउन्स की कितनी टाइप्स होती हैं तो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ, उसको देख लीजिएगा, आपको नाउन्स के बारे में पता चल जाएगा. ठीक है. अच्छा, अलॉन्ग विद दिस एक चीज़ और देखें, मैंने बोला डाइजेशन, क्वेश्चन, सजेशन, देन कंप्लीशन एंड ऑल ऑफ देम. सो एक प्रोनाउंसिएशन टिप है आपके लिए. इफ़ यू हैव tion आफ्टर लेटर एस, रीड tion एज चन. ठीक है. इसीलिए यहाँ पे डाइजेशन, क्वेश्चन एंड सजेशन बोला जा रहा है और बाकी में कंप्लीशन, इन्वेस्टिगेशन और नेविगेशन बोला जा रहा है. राइट. सो इस चीज़ को जहन में रखिएगा. और अगर वाकई आपको ये नहीं पता था और टिप अच्छी लगी तो वीडियो को अभी लाइक करके जल्दी से शेयर भी कर दीजिए. रूल नंबर 2 फॉर sion एज शन साउंड एट द एंड ऑफ वर्ड्स. इसमें देखते हैं क्या होता है. If the base word ends in the d or sound, the suffix will be sion.
अच्छा, यहाँ पर याद रखिएगा एस जो है वो ज भी साउंड कर, तो या तो आपका बेस वर्ड जो है वो डी या एस में साउंड एंड होगा, या डी ई और एस ई में भी एंड हो सकता है। कुछ एग्जांपल्स देखते हैं तो ज़्यादा अच्छा समझ आएगा। देखें, वर्ड है कॉम्प्रिहेंड, इन्वेड, रिवाइज, कंप्रेस, एक्सप्रेस, कोलाइड। अब कॉम्प्रिहेंड ड पे एंड हो रहा है, तो हमने इसको नाउन कैसे बनाया? कॉम्प्रिहेंशन, एस आई ओ एन, शन बोल रहा है। इन्वेड डी ई पे हो रहा है, लेकिन साउंड क्या है? ड की साउंड है, ई साइलेंट है, तो वर्ड क्या बनेगा? इन्वेजन। रिवाइज, रिविजन। कंप्रेस, कंप्रेशन। एक्सप्रेस, एक्सप्रेशन। कोलाइड, कोलिजन। यहाँ पे भी अगर आपने गौर किया हो तो कहीं पे मैं शन बोल रही हूँ लाइक इन कॉम्प्रिहेंशन, और कहीं पे मैं जन बोल रही हूँ लाइक इन रिविजन, तो प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट है एस आई ओ एन की, ठीक है। सो इसके लिए भी हमारे पास एक प्रोनाउंसिएशन टिप है जो मैं अभी आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले ये देख लीजिए कि along with that S और D के अलावा if the last sound in the word is of letter L, N or R like L, N or sion shun is the better option to use। अब ये कोई बहुत स्ट्रिक्ट रूल नहीं है, लेकिन ये आपके लिए हेल्पफुल होगा कि लेटर L, N और R के बाद अगर आपको शन लिखना है या जन लिखना है तो आप sion लिखेंगे, tion नहीं लिखेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं इसकी। ये देखें, कंपल्शन, टेंशन, मेंशन, डाइवर्जन, एक्सपेंशन, वर्जन, डायमेंशन, एक्सपल्शन, पेंशन, एक्सटेंशन, इमर्शन, कन्वर्जन। यहाँ पे देखें, या तो आपको एल दिख रहा है यहाँ पे या एन दिख रहा है, और उसके बाद शन आ रहा है, आर के बाद शन आ रहा है, फिर एन है, इसके बाद शन आ रहा है। तो एल, एन और आर के बाद भी अगर आपको शन साउंड सुनाई देगी तो आप एस आई ओ एन लिखेंगे, टी आई ओ एन नहीं लिखेंगे। और अगर जन साउंड आ रही है तो ऑब्वियस है कि जन साउंड लिखी ही एस आई ओ एन से जाएगी। तो अब यहाँ पे मैं एक प्रोनाउंसिएशन टिप आपको दे दूँ दैट विल बी हेल्पफुल फॉर यू। आफ्टर अ वावल लेटर एंड लेटर आर, शन सेज जन। ठीक है, अगर आपके पास ए ई आई ओ यू है एस आई ओ एन से पहले तो शन जो है वो जन बोलेगा, और अगर आपके पास लेटर आर है एस आई ओ एन से पहले तो भी शन जो है वो जन बोलेगा, right? Sometimes you may find a little difference in R and SION pronunciation, क्योंकि ब्रिटिश और अमेरिकन में थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। Like in this word immersion, Americans say it immersion, और ब्रिटिश इंग्लिश में हम इसे बोलते हैं immersion। बट मोस्टली ये प्रोनाउंसिएशन टिप वर्क करती है लाइक इन वर्जन, कन्वर्जन, ठीक है। आर के बाद जन बोलें तो ज़्यादा बेहतर है। Now let's move on to rule number 3. This is the rule for double sion. इसमें क्या होता है? If the base word ends in mit, mit, the suffix will be double sion. अच्छा, डबल sion आपको ऐसे वर्ड्स में भी मिलेगा जिसमें वर्ड ऑलरेडी जो है वो डबल एस पे ख़त्म हो रहा है, जैसे एक्सप्रेस है तो उसमें डबल एस है तो आप ion ही लगाएंगे। बट इफ़ द वर्ड इज़ एंडिंग इन मिट तो वहाँ पे तो आपको लगाना ही डबल sion है। फॉर एग्जाम्पल, admit, submit, transmit, permit, commit, emit. So admit will be admission, submit, submission, transmit, transmission, permit, permission, commit, commission, emit, emission. Double sion. ठीक है, दिस वन इज सो सिंपल, इसमें कुछ भी नहीं है, बस याद रखिएगा मिट है अगर आखिर में तो डबल sion लगाएंगे फॉर शन साउंड। अब चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ जो कि है फॉर cian सेइंग द शन साउंड। दिस इज ऑल्सो वेरी सिंपल, बहुत ही आसान सी चीज़ है याद रखने को। इफ़ अ वर्ड हैज़ शन साउंड एट द एंड एंड इज अ प्रोफेशन, ठीक है, कोई भी वर्ड जिसके आखिर में शन साउंड है और वो वर्ड जो है वो किसी प्रोफेशन का नाम है तो शन जो है वो cian से लिखा जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, magician, mathematician, politician, physician, technician. Another example can be optician, and so on and so forth.
So this is the end of today's video. But if you want to test your knowledge, आपको कितना समझ आया है, तो आप एक क्विज सॉल्व कर लें. क्विज का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और एंड स्क्रीन पे भी आ जाएगा. सो सॉल्व दैट क्विज. वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें क्योंकि इससे थोड़ी सी मुझे हेल्प हो जाती है. इफ़ यू वांट टू थैंक मी, you can just press the like button. And if you really liked it, so also post a comment. I really love to read your comments. Thank you so much for watching. I'll see you soon with something new. Take care. Bye for now. And don't forget to make it a great day. Bye.